अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। कैसे हैं आप लोग। आज मैं बना रही हूँ हैदराबादी हलीम, जिसके लिए मैं ली 100 ग्राम्स रवा, हलीम रवा, और 2 स्पून ये स्पून से 2 स्पून चना दाल, तुअर दाल और मूंग दाल 2 स्पून, और बासमती राइस 1 स्पून, और बार्ली 2 स्पून। और मैं इसको ऐसे गला के रख ली। आप लोग कुकर में भी इसको गला सकते, जल्दी हो जाता। ऐसे गला के मैं रख ली। और ये चिकन को मैं मैरिनेट करी। इसमें मैं हल्दी, मिर्ची और जिंजर गार्लिक पेस्ट और गरम मसाले में मैं 1 पीस सिनेमन और शाही ज़ीरा और इलायची, लौंग ये डाल के पीस ली, क्योंकि हैदराबादी गरम मसाले में यही मेन है। और इसमें मैं दही भी मिलाई हूँ, कर्ड 200 ग्राम्स। ओके, इसको मैरिनेट करके ऐसे रख लेना है। मैं आगे आपको बताती हूँ और क्या करना है। अब हम लोग एक कुकर लेंगे और इसमें घी ऐड करेंगे। आप लोग तेल में भी बना सकते, घी में और अच्छा टेस्ट आता। अब हम लोग इसमें गरम मसाला डालेंगे। देखिए, गरम मसाले में लौंग, इलायची, शाही ज़ीरा और ये लौंग नहीं है, इसको कबाब चीनी बोलते। अगर ये नहीं है अभी तो चलेगा। देखिए, घी गरम हो गया। अब हम इसमें 2 बड़े प्याज ऐड करेंगे। इसको थोड़ा सा रेड होने तक फ्राई कर लेंगे। चलिए, देखिए अब ऑनियन ऐसे रेड हो गई। अब ये मैं चिकन जो मैरिनेट करके रखी वो डालती हूँ। मैं शायद बताना भूल गई, ये 1 kg है चिकन। चिकन आप जितना ज़्यादा डालें उतना टेस्ट आता है हलीम में। अब हम लोग इसमें ये मिंट और कोरिएंडर और ग्रीन चिलीज ऐड कर देंगे। आप नमक मिर्ची सब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डालेंगे, इसीलिए मेजरमेंट नहीं बताई। अब इसको हम लोग पकने के लिए छोड़ देंगे।
मैं ये ग्लास से 2 ग्लास भर के पानी डाल के कुकर की सीटी बंद कर दूँगी, क्योंकि इसको बहुत अच्छी तरह से गलाना है। देखिए, अब इसको कुकर बंद करना है और इतना गलाना है कि गोश्त हाथ से ही निकलना है। देखिए फ्रेंड्स, चिकन ऐसा पूरा ऐसा गल जाना। और ये घी है ना, ये अलग से निकाल के रख लेना ऊपर। मैं बताती हूँ आपको कैसा। ये घी ऐसा अलग से निकाल के ऊपर से डाल के खाए तो अच्छा रहता। और ये चिकन को अलग से निकाल के रख लेना। इतना गल गया, देखो आप, ऐसा मैं निकाल रही तो भी निकल जाना पूरा। ये चिकन को हम लोग अलग से मैश कर लेंगे, और सिर्फ वो जो दाल है ना जो बताई मैं आपको, उसको जो गला के रखे उसका हम लोग पेस्ट बना लेंगे। निकाल के इसको अच्छे से मैश करके हड्डी अलग करके रख लेना। आप लोग हड्डी का जो चिकन है वो ही लीजिए तो अच्छा टेस्ट आता। बोनलेस से भी बना सकते हैं, इजी रहता, मगर टेस्ट इसमें अच्छा आता। ऐसा हड्डी निकाल के अलग से रख लीजिए। अब ये चिकन मैं हड्डी से अलग कर ली एक बर्तन में ऐसे लेके। अब ये जो हम लोग पेस्ट बनाए दालों का, इसमें डाल के फिर हम लोग इसको मैश करेंगे। ग्राइंडर में नहीं, मैशर से करें। अब हम लोगों को ऐसा पेस्ट बना लेना है इसका। और ये मैं इसको थोड़ा मैश करी, बाद में हम लोग ये जो पेस्ट है ये भी डाल के अच्छे से मैश करेंगे। असल हलीम का वही है। फिर उसके बाद थोड़ी देर तक हम लोग अच्छे से मैश करना है इससे। देखिए फ्रेंड्स, अब हम लोग इसको ऐसे मैश कर देंगे, और चूल्हा जो है सो सिम पे रख के हल्लू ऐसा मैश करना है इसमें। और अब इसमें आपको नमक और काली मिर्ची तो डालना ही है, वो आपके टेस्ट के हिसाब से डाल लो, कम ज़्यादा जैसा आपको चाहिए तेज़। और इसमें हम लोग अब ये भी डालेंगे थोड़ा कोथमीर पुदीना। थोड़ी फ्राइड ऑनियन, ब्लैक पेपर, और फिर अच्छे से मैश करेंगे इसको 10 मिनट तक। जितना हम लोग मैश करेंगे उतना इसमें क्या बोलते हैं, इलास्टिसिटी आती है। देखिए फ्रेंड्स, ऐसी है इलास्टिसिटी। अभी हम लोग प्लेटिंग करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब ये रेशेदार हलीम तैयार है।
एकदम इजी है। लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू।